أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين بھلا تم کو موسیٰ کی حکایت پہنچی ہے जब उनके परवरदिगार ने उनको पाक मैदान यानी दुआ में पुकारा और हुक्म दिया कि फिरौन के पास जाओ कि वो सरकश हो रहा है, फिर उससे कहो कि क्या तू चाहता है कि पाक हो जाए और मैं तुझे तेरे परवरदिगार का रास्ता बताऊं ताकि तुझको खौफ पैदा हो। गरज उन्होंने उसको बहुत बड़ी निशानी दिखाई मगर उसने झुटलाया और न माना। फिर लौट गया और तदबीरें करने लगा, सो उसने लोगों को इकट्ठा किया, फिर बुलंद आवाज से बोला, सो कहने लगा कि तुम्हारा सबसे बड़ा मालिक मैं हूं। तो अल्लाह ने उसको दुनिया और आखिरत दोनों के अजाब में पकड़ लिया। जो शख्स अल्लाह से डर रखता है उसके लिए इस किस्से में इबरत है। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ پیارے دوستو، فرعون مصر کا بادشاہ بننے سے پہلے محنت اور مزدوری کیا کرتا تھا، پھر ایک دم اس پر قسمت مہربان ہوئی اور یہ مصر کا بادشاہ بن گیا۔ بادشاہ بننے کے بعد فرعون نے ایک عجیب و غریب خواب دیکھا، جس خواب نے اس کی دن اور رات کی نیند اڑا کر رکھ دی۔ اس ہیبت ناک خواب کو دیکھنے کے بعد فرعون کو اس بات کا پتا چلا کہ اب اس کی حکومت تھوڑے ہی دن چلنے والی ہے اور اس کا سب کچھ اس سے چھین لیا جائے گا، اور فرعون کے ساتھ یہ سب کچھ کرنے والا ایک بچہ ہوگا جو بنی اسرائیل میں پیدا ہوگا۔ پیارے دوستو، اس خواب کی تعبیر جاننے کے بعد فرعون مزید خوف زدہ ہو گیا اور اس نے اپنی سلطنت کو بچانے کے لیے مصر کے اندر یہ حکم جاری کر دیا کہ بنی اسرائیل میں جو بھی بچہ پیدا ہو اس کو قتل کر دیا جائے۔ چنانچہ اس طرح فرعون کا حکم پاتے ہی قبطیوں نے مصر کے اندر قتل و غارت شروع کر دی اور بے شمار بچوں کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ پیار دوستو، آج کی اس منفرد ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ فرعون نے مصر کے اندر کتنے بچوں کو قتل کیا اور کس طرح اللہ تبارک و تعالی نے اپنی شان کی جلوہ گری دکھائی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کو اسی قتل و غارت سے کیسے بچایا، اور حضرت ہارون علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت کس طرح ہوئی، اور کیسے یہ دونوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نبوت کے منصب پر فائز ہوئے۔ پیار دوستو، فرعون کے بادشاہ بننے سے پہلے بنی اسرائیل کے لوگ حضرت یوسف علیہ السلام کے دین پر تھے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان رکھتے تھے اور ایک خدا کی عبادت کیا کرتے تھے۔ جب فرعون مصر کا بادشاہ بنا تو فرعون نے خدائی کا دعویٰ کرنا چاہا۔ فرعون نے خدائی کا دعویٰ کرنے کے لیے مصر کے اندر درس و تدریس کا سلسلہ ختم کر دیا تاکہ لوگ آہستہ آہستہ دین سے دور ہو جائیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھول کر مجھ کو خدا ماننے لگیں۔ چنانچہ فرعون کا حکم پاتے ہی پورے مصر کے اندر دین کا علم سیکھنے اور سکھانے پر پابندی عائد کر دی گئی اور آہستہ آہستہ لوگ جاہل ہونا شروع ہو گئے۔ اس طرح جب لوگ اپنی جہالت کی انتہا کو پہنچ گئے تو فرعون نے مصر کے اندر خدائی کا دعویٰ کر دیا۔ اگر کوئی شخص فرعون کو خدا ماننے سے انکار کر دیتا تو فرعون اس کو اس کے خاندان سمیت قتل کر دیتا۔ اس طرح جب فرعون کا ظلم و ستم حد سے بڑھنے لگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجنے کا ارادہ فرمایا۔ ایک دن فرعون اپنے محل کے اندر داخل ہوا اور چین کی نیند سو گیا۔ اس رات فرعون نے ایک عجیب و غریب خواب دیکھا، جس خواب نے فرعون کی نیندوں کو اڑا کر رکھ دیا۔ اس خواب کی تعبیر جاننے پر فرعون کو بتایا گیا کہ اب اس کی حکومت صرف چند دن کی رہ گئی ہے اور کچھ ہی عرصے بعد اس کا سب کچھ تہس نہس ہو جائے گا اور اس کا سب کچھ اس سے چھین لیا جائے گا۔ نجومیوں نے فرعون کو بتایا کہ یہ سب کچھ کرنے والا انہی بنی اسرائیل میں سے ایک بچہ ہوگا جن بنی اسرائیل والوں پر تو ظلم و ستم کرتا ہے اور جن کو تو خدا نہ ماننے پر قتل کر دیتا ہے۔
फिरौन ने नजूमियों की जब ये बात सुनी तो फिरौन के होश उड़ गए और फिरौन ने मिस्र के अंदर कत्ल व गारत शुरू कर दी। अगर बनी इसराइल के घर में कोई भी बच्चा पैदा होता तो उसको कत्ल कर दिया जाता। इस तरह फिरौन ने अपनी हुकूमत के छिन जाने के खौफ से बनी इसराइल के 90,000 मासूम बच्चों का कत्ल कर दिया। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता बनी इसराइल के अंदर नौजवान नस्ल खत्म होना शुरू हो गई और बनी इसराइल के अंदर सिर्फ बूढ़े लोग बाकी रह गए। इसी दौरान कुदरत इलाही से ऐसा हुआ कि उन बूढ़ों के दरमियान भी एक मर्ज फैल गया, जिसकी वजह से वो बूढ़े भी मरना शुरू हो गए। ये अजीबो गरीब मामला देखकर किप्तियों के रईस लोग परेशान हो गए और ये अजीबो गरीब मामला देखकर किप्तियों के रईस लोगों ने फिरौन से कहा कि बनी इसराइल में पैदा होने वाले हर बच्चे को आपके हुक्म से कत्ल कर दिया जाता है और बाकी बूढ़े लोग अपनी मौत खुद ही मर रहे हैं। अगर यही कत्लो गारत का सिलसिला चलता रहा तो बनी इसराइल वाले खत्म हो जाएंगे और हमारी खिदमत के लिए कोई भी बाकी ना रहेगा और कोई भी ऐसा शख्स ना होगा जो हमारा मेहनत और मशक्कत वाला काम करे और हमारी खिदमतें सर अंजाम दे। इस तरह फिरौन ने अपने हवारियों की बात सुनकर होश के नाखून लिए और सोचने पर मजबूर हो गया कि अगर बनी इसराइल में पैदा होने वाले तमाम बच्चों को इसी तरह कत्ल किया जाता रहा तो उनके अलावा मेहनत और मशक्कत वाला काम कौन करेगा और हमारी खिदमतें कौन सर अंजाम देगा। अगर बनी इसराइल के नौजवान न बचे तो ये तमाम के तमाम काम हमको खुद ही करने पड़ेंगे। इस तरह तमाम किब्ती रईसों और फिरौन की मशावरत के बाद ये बात तय पाई कि एक साल बनी इसराइल के बच्चों को कत्ल किया जाए और एक साल में पैदा होने वाले बच्चों को छोड़ दिया जाए ताकि वो हमारी खिदमत पर मामूर हो सकें और हमारे भारी भरकम काम कर सकें। इस तरह बनी इसराइल के अंदर नौजवान भी बाकी रहेंगे जो हमारी खिदमत करेंगे और उनकी तादाद इतनी ज्यादा भी ना होगी जो हमारा मुकाबला कर सकें और हमारी हुकूमत को नुकसान पहुँचा सकें। चुनाचे फिरौन की मशावरत के बाद ये कानून मिस्र के अंदर नाफज कर दिया गया। एक साल में पैदा होने वाले बच्चों को कत्ल कर दिया जाता और दूसरे साल में पैदा होने वाले बच्चों को छोड़ दिया जाता जो फिरौन की खिदमत पर मामूर कर दिए जाते। इसी दौरान अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और हिकमत का जहूर इस तरह हुआ कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को एक हमल उस वक्त हुआ जब बच्चों को जिंदा छोड़ने का साल था। इस मुद्दत के दौरान हजरत हारून अलैहिस्सलाम इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए। इस तरह फिरौनी कानून की रूह से हजरत हारून अलैहिस्सलाम के लिए कोई भी खतरा न था कि उनको कत्ल किया जाएगा और इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी हिकमत से हजरत हारून अलैहिस्सलाम को उस कत्ल व गारत से बचा लिया। चुनाचे जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत का वक्त करीब आया तो ये वो साल था जिस साल में पैदा होने वाले बच्चों को कत्ल कर दिया जाता। चुनाचे जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हो गई तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के घर में एक दाइया औरत आई। ये दाइया वो औरत थी जिसको फिरौन ने बनी इसराइल की औरतों पर मुकर्रर कर रखा था ताकि वो चेक करे कि बनी इसराइल में जब भी कोई बच्चा पैदा हो तो उसकी फौरन इत्तला दी जाए और उसको कत्ल कर दिया जाए। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का ये जलवा नजर आया कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई तो आपकी दोनों आंखों के दरमियान नूर की किरणें चमक रही थीं। इस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के नूर को देखते ही उस दाइया के जिस्म का हर जोड़ कांपने लगा और उसके जिस्म पर लर्जा तारी हो गया और कुदरत इलाही से उस दाइया के दिल में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए मोहब्बत डाल दी गई। फिरौन की तरफ से मामूर की गई उस दाई ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा से कहा कि ए औरत, मैं तो इस बच्चे को कत्ल करने के लिए आई थी लेकिन इसको देखते ही अब मुझे इससे शदीद मोहब्बत हो चुकी है, इसीलिए तो अपने बच्चे को फिरौनियों से महफूज कर ले। चुनाचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को ये बात कहकर वो दाई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के घर से चली गई। इसके बाद फिरौन के कुछ जासूस हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर पहुंच गए। चुनाचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने जब फिरौनी जासूसों को आते हुए देखा तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने अपनी वालदा से कहा कि फिरौनी जासूस आ रहे हैं। उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा घबरा गयी और उनको कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करें। चुनाचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने आपको छुपाने के लिए एक कपड़े के अंदर आपको लपेट कर जलते हुए तंदूर में डाल दिया। इस तरह जब फिरौनी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के घर में दाखिल हुए तो जलते हुए तंदूर की तरफ तवज्जो ना दी और बाकी तमाम घर छान मारा और कोई बच्चा नजर ना आया। और जब फिरौनियों ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा के चेहरे की तरफ देखा तो आपके चेहरे पर कोई ऐसी तब्दीली नजर नहीं आ रही थी जो बच्चे की पैदाइश के बाद औरत के चेहरे पर नमूदार होती है। जैसा कि अमूमन बच्चे की पैदाइश के बाद औरत का रंग पीला पड़ जाता है। चुनाचे तमाम घर की छानबीन के बाद फिरौनियों ने
हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा से पूछा कि वो दाइया तुम्हारे घर में क्या करने आई थी। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने कहा कि वो मुझे मिलने आई थी, और इस बात के अंदर कोई झूठ भी न था, क्योंकि वो पहले भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा से मिलने के लिए आया करती थी। इस तरह जब वो फिरौनी बशिंदे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के घर से चले गए, तो उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को होश आया, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने अपनी बेटी से पूछा कि बच्चा कहाँ है। यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को ये भी पता न था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कहाँ पर डाला है। उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने जवाब दिया कि मुझे कुछ नहीं पता। इतने में तंदूर से एक बच्चे की रोने की आवाज आ रही थी। चुनाचे ये आवाज सुनने के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा भागकर तंदूर की तरफ गईं, और जलते हुए तंदूर के अंदर का मंजर देखकर आप हैरान रह गईं। आपने देखा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर आग ठंडी और सलामती वाली हो गई है, और आग ने आपको किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि आप उस तंदूर के अंदर खेल रहे थे। इसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने आपको तंदूर से बाहर निकाल लिया, और आप बिल्कुल सही सलामत तंदुरुस्त थे। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी शान की जलवागरी दिखाई, और इन दोनों बच्चों को फिरौन की कत्लो गारत से बचा लिया, और ये दोनों बच्चे बड़े होकर अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रब पैगंबर बने। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हर वक्त अपनी फरमाबरदारी में जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, और अपने प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के अंदर जीना मरना नसीब फरमाए।